हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैंने बनाई है कच्ची हल्दी की सब्ज़ी। और देखिए, मैंने ली है हल्दी। हल्दी दिखने में तो एकदम अदरक जैसी लगती है। और हम हल्दी को अच्छे से छील लेंगे और कद्दूकस करेंगे। यह सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और ठंड में यह जिसे गठिया बाव वगैरह रहते हैं उसमें लाभदायक होती है। और यह बहुत ही खाने में बहुत ही अच्छी लगती है। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना एक बार। और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। और देखिए, हमने हल्दी को कद्दूकस कर लिया है। और यह सर्दी खांसी से भी हमें बचाती है। और देखिए, मैंने लिया है घी। इसमें घी ज़्यादा डलता है। 2 से 3 चम्मच मैंने लिए घी। और यह घी में ही बनाई जाती है, तभी इसका टेस्ट आता है। और देखिए, हमारा घी गर्म हो गया है तो हमने अब इसमें डाला है जीरा। आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करना। हाथ पैर में दर्द, सर्दी खांसी से भी बहुत राहत मिलती है। देखिए, अब मैंने डाला है इसमें लहसुन। लहसुन को मैंने कूट लिया था। और बारीक कटा प्याज। और अच्छे से ब्राउन कर लेंगे। आप चाहे तो प्याज को आप पीस के भी डाल सकते हो। और हल्दी की सब्जी को आप जितना पकाओगे उतना ही टेस्ट आएगा। इसे पकाना भी ज़्यादा पड़ता है। ये देखिए, मैंने अच्छे से प्याज को भून लिया है। और मैं ज़्यादा मसाले वगैरह ज़्यादा यूज नहीं करती हूँ। सिंपल सादा खाना बनाती हूँ। और आप कमेंट में बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। और बहुत ही टेस्टी बनता है। देखिए, प्याज हमारे एकदम भुन गए हैं। और अब हम इसमें डालेंगे कद्दूकस की हुई हल्दी। और अच्छे से मिला लेंगे। इसे हिलाते रहना है ताकि ये नीचे चिपके ना। ये देखिए, मैंने अच्छे से हल्दी को एकदम मिला लिया है। और घी में भी भून लिया है।
और अब मैंने डाला इसमें कद्दूकस किए हुए टमाटर। आप चाहे तो काट के भी डाल सकते हो। आप इसमें कोई भी सब्जी डाल सकते हो, जैसे गोभी और कुछ भी डाल सकते हो। और मैंने तो इसमें मटर डाली है। और अब मैंने डाले हैं मसाले, लाल मिर्च और नमक और धनिया पाउडर और अच्छे से भून लेंगे। इसे कम आंच पर पकाना है, ज़्यादा तेज नहीं करना है। और अब मैंने मटर को उबाल के रखा है, तो अब मैंने डाली है इसमें मटर। वो आप अपने हिसाब से डाल सकते हो, ज़्यादा कम जो भी है। मटर को उबाल कर इसलिए डालते हैं कि ताकि हमारी मटर कच्ची ना रहे बिल्कुल भी। और इसे अब हम पकने के लिए रख देंगे। हमारे यहाँ तो यह सब्जी खूब खाई जाती है ठंड में, क्योंकि ये बहुत हेल्दी होती है। देखिए अब इसमें हम डालेंगे दही। मैंने 1 कटोरी दही लिया है और इसमें मैंने डाला है नमक और लाल मिर्च पाउडर और धनिया, और अच्छे से फेंट लेंगे दही को। दही से और अच्छा स्वाद आता है। वो अपनी मर्जी, आप दही डालो या ना डालो, पर डालने से क्या है, इसका स्वाद और बढ़ जाता है। ये देखिए, हिलाते रहना है। और देखिए अभी हमारी सब्जी बनकर तैयार है। देखने से ही मुंह में पानी आ रहा है। देखो कितनी टेस्टी लग रही है देखने से ही। इसे कम से कम 20 से 25 मिनट तक पकाना है। देखिए, इसे आप रोटी पराठा किसी के साथ भी खा सकते हो, बहुत टेस्ट आएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करना। धन्यवाद।